ये 84.5 है, इसको टच करो। आपने 25 भी रख सकते, 30 भी रख सकते। तो जो रेट 20, है हाँ, वो जो रख रेट सकते हैं। तुम्हारा हिसाब से तुम्हारे को कैसा पड़ता, उसके हिसाब से तुम राइट सेट करके आपको टोटल प्राइस, टोटल मीटर, अच्छा, कितना अमाउंट आना है वो मीटर में भी टोटल। इसमें कम बेसी कर सकते हैं। नहीं नहीं नहीं, ये वाला एक चेंज किया तो ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा। अच्छा, वो उसके हिसाब हाँ, से उसके हिसाब से पूरा फुल कर लेगा वो वाला।